Assalamualaikum. Hey guys, what's up? How you all doing? I hope you're doing great by the grace of Almighty. ये देखो कैसे देख रहे हैं। गाइस हम लोगों ने एक सडन प्लान किया, तो अब हम जा रहे हैं सुलेकेरे। कोई प्री प्लान नहीं था और आज व्लॉगिंग करने का कोई प्लान नहीं था हमारा, बस टाइम बना और हम निकल पड़े। तू जो नजरों के सामने कर होगा नहीं और मुझको लेके चले ये दुनिया भर के सब रास्ते तुझको देखे। कोशिश करेंगे कि आपके सामने इंशाल्लाह कुछ अच्छा सा कंटेंट लेकर आए ये तू कभी सोच ना सके। क्या भाई आज सोना सोना सा लग रहा है। कहाँ चली गई पब्लिक? जो तेरी खातिर करते पहले से ही क्या उसे तड़पाना हो सालिमा, हो सालिमा। जो तेरे इश्क में बहका पहले से ही क्या उसे बहकाना हो सालिमा, हो सालिमा। उतर भी रहे हैं यहाँ पे, काफी फोटोशूट भी चल रहा है। हाय देख सकते हैं आप वो ब्रिज लग तो ब्रिज रहा है लेकिन उसके अंदर पानी है, कैनाल टाइप का। हाँ चलो दिखा के लाते हैं आपको उसके करीब जाके। ये देखो कितना अच्छा कॉर्नरिंग है इधर। वाह मैन, अमेजिंग। बारिश है मेरे मैं तुमको ही तू राग कन्ना दे विच पिपल पत्तियां पाई चूड़ा के मेरे दिल के लिफाफे में तेरा खत है। और आगे भी जाना है हम लोगों को। चीज ने कैसे पाली जन्नत ये जानिया में बंधन के मुतियारा आया पटोला बनके। देख सकते हैं आप हम लोग। डर तो लगता है इस पे जाने के लिए, पर आ गए। मैं यही बोल रहा था आपको,
ब्रिज तो लग रहा है लेकिन पानी है ये इसके अंदर। और मेरी बेबी जो है देखो यहाँ पे रुकी है इस जगह पे। काफी खूबसूरत सा व्यू है। तो ब्रो भी आ रहे हैं मेरे। ऐसे चलेंगे, चलो आओ ब्रो। अरे आओ, कुछ नहीं होगा, डर लग रहा है। काफी लंबा है ब्रिज। बैटरी कितनी है देखो ब्रो, बैटरी कितनी है देखो। लाल हुआ क्या? नहीं, कितना हुआ? हाफ हुआ? हाँ, हाफ हुआ। तो अभी आए हम इस जगह पे। क्या है यहाँ पे हम देख सकते हैं, बोटिंग। सो हियर वी गो, जाके देखेंगे इधर क्या है। पानी इतना ठंडा नहीं है, उधर बोटिंग है, काफी लोग गए हैं इसमें। काफी रिस्की होता है शाम के वक्त। क्या भी नहीं अरे पिछले ले मैं पिछले सुने महंगा लेते महंगा था मर जाने